हेलो एवरीवन, वेलकम टू नैनास मिनी वर्ल्ड। वैसे तो मैंने पहले भी ब्लॉग बनाया था, लेकिन मैंने वॉइस ओवर नहीं दिया था। कल मैं गई थी पानीमूड का वेदर काफ़ी अच्छा था और जगह भी बहुत शांत था। वैसे मैंने सुना था पानीमूड तो ब्लू होता है, पानीमूड का पानी, लेकिन मैंने ऐसा कुछ नहीं देखा। और सामने आप लोग देख सकते हैं बैरियर्स लगाया गया है, लेकिन नेचर इज़ नेचर ओनली। आप जा सकते हैं और उधर एंजॉय कर सकते हैं पीसफुल नेचर।